या गेम है भाई जो कल काटी थी, ग्रांड करवा दिया गेम। गेम गालते की वीडियो है भाई ये। हम चैम्बर नहीं तारते भाई, कि भाई ना बिना चैम्बर तरवाने काम करवाना हो, मोस्ट वेलकम सारे भैया का। पवार ट्रैक्टर वर्कशॉप जज्जर दुलीचंद नियर बाबू बेटे की दुकान है यार। ये ले भाई आकती फिट कर दिए भाई एकदम। भाई ये 7 की बंद सरी है, ठीक है। खाली ये चटकनी चपका सही डट जाओ भाई। कई मिस्त्री चुमक चमक भी गिरा है, पर आपा चुमक चमक ना गिरा करा। खाली ये बंसरी गाला ये ट्रैक्टर की 7 की है भाई। देखो भैया स्टार्ट कर दिया अपन है। स्टार्ट करते हुए भाई टाइम हो गया भाई 8 बज गया। फिलहाल भाई ये भाई का ट्रैक्टर है, वो भाई ये भाई का ट्रैक्टर है।